आई होप टुडे आपने इसके पहले का पार्ट सेकेंड पार्ट देखा होगा और आपको सिंपल हाउ टू इंटरचेंज इन वॉइस इन सिंपल टेंस आपको समझ में आ गया होगा. ओके सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द थर्ड पार्ट ऑफ द वॉइस. इन दिस पार्ट वी आर गोइंग टू स्टडी इंटरचेंज ऑफ वॉइस इन कंटिन्यूअस टेंस. सो how to interchange the voice or active voice into passive voice in continuous tense. First of all, हमको ये समझ में आना चाहिए कि किस सेंटेंस को हम कंटिन्यूस टेंस का एक्टिव वॉइस मानेंगे. सो अगर सब्जेक्ट प्लस टू बी प्लस वी फोर प्लस ऑब्जेक्ट अगर किसी सेंटेंस में है, ओके, सब्जेक्ट प्लस टू बी प्लस वी फोर प्लस ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में टू बी प्लस वी फोर कंपल्सरी है, अगर ये सब्जेक्ट सेंटेंस में है देन इट इज active voice of continuous tense. And while changing it into passive voice we have to follow the rules. जैसे according to the general rules हमने general first part पे general rules सीखा हुआ है. According to that begin the passive voice sentence with object. हमको object ढूंढना है, verb के बाद में object ढूंढना है and we have to begin the passive voice sentence with object. Okay, then it is continuous tense, active voice, and so we have to use the to be's form according to the tense and object. जैसे कि हम simple tense में भी to be के form use करते थे, so यहाँ पे भी in continuous tense also we have to use the to be's form according to the tense and object. But remember, in future continuous tense we don't make changes or convert active voice into passive voice, so we needn't to make change in future tense, only present and past tense we have to make the changes. So to be plus v4 agar hai to continuous tense active voice hai, begin the passive voice with object, then to be according to tense and object. Then आपने देखा होगा कि सिंपल टेंस में टू डू प्लस मेन वर्ब था, डायरेक्टली मेन वर्ब आया था, बट हियर इट इज वी फोर और वी फोर से हमको उसको आईएनजी निकालना है, दैट्स व्हाई वी हैव टू यूज द वर्ड बीइंग. ओके, आफ्टर टू बी वी हैव टू यूज द वर्ड बीइंग, देन कन्वर्ट द वी फोर इनटू थर्ड फॉर्म. ओके, सो ये हो गया टू बी बीइंग प्लस वी थ्री. एंड देन अगर सेंटेंस में एक्स्ट्रा वर्ड्स है तो एक्स्ट्रा वर्ड्स लिख कर कंप्लीट द सेंटेंस विद बाई प्लस एससीएस. सो इन दिस वे वी कैन चेंज द एक्टिव वॉइस इन कंटिन्यूअस टेंस इन पैसिव वॉइस. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द फॉर्मूला. फॉर्मूला ऑफ एक्टिव वॉइस इज सब्जेक्ट प्लस टू बी प्लस वी फोर प्लस ऑब्जेक्ट. एंड पैसिव वॉइस फॉर्मूला इज देयर, ऑब्जेक्ट प्लस टू बी प्लस बीइंग प्लस वी थ्री प्लस एक्स्ट्रा वर्ड प्लस बाई प्लस एससीएस. सो दिस इज द फॉर्मूला ऑफ एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस. यू कैन अंडरस्टैंड understand the properly so that you can change very easily the voice in continuous tense. Let us practice some sentence. First example, Anil was watching a wrestling match. Okay, Anil was watching a wrestling match. See, यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि Anil is the subject, then was watching, was is the to be from past tense to be hai, watching is the before, and a wrestling match is the object of the sentence. Okay, so hum isko passive voice karte samay a wrestling match will come ahead, wrestling match aage aayega, a wrestling match. Okay, then according to the tense and object humko to be ka form lena hai. So to be ka form aap dekhoge ki Anil was watching a wrestling match. Okay, अगर आप टू बी का फॉर्म देखोगे तो टू बी का फॉर्म आपको दिखेगा टू बी वॉज. पास्ट टेंस के टू बी वॉज वर है एंड अ रेस्टिंग मैच सिंगुलर, दैट्स व्हाई वॉज. एंड देन बीइंग, देन वी थ्री, एक्स्ट्रा वर्ड इज नॉट इन द सेंटेंस, दैट्स व्हाई डायरेक्टली वी हैव रिटन बाय प्लस एससीएस बाय अनिल. सो अ रेस्टिंग मैच वॉज बीइंग वॉच बाय अनिल. दूसरा सेंटेंस देख लेते हैं. हिज फादर वॉज प्रीनिंग द feathers on his white back. So what is the subject here? His father. Okay, yahan par subject kya hai? His father. Then to be was, again past tense, and preening is the v4. To be plus v4, it is the continuous tense, past continuous tense. Okay, and then we let us find out the object in this sentence. After the verb form, agar aapko verb form ke baad mein जितने भी वर्ड्स मिलके एक नाउन जब क्रिएट करते हैं, दैट इज कंसीडर दैट इज एन ऑब्जेक्ट. ओके, द फेदर्स, इट इज अ कंप्लीट नाउन, पंख है ना,
तो दैट इज द ऑब्जेक्ट एंड ऑन हीज वाइड बैक इन जनरल रूल्स वी हैव स्टडीड दैट की प्रेपोजिशन से एक्स्ट्रा वर्ड स्टार्ट होते हैं सो दिस इज ऑन हीज वाइड बैक इज द एक्स्ट्रा वर्ड सो लेट अस यूज द फेदर्स इन द बिगिनिंग ऑफ द सेंटेंस ऑफ पैसिव वॉइस द फेदर्स देन पास्ट टेंस टू बी वॉज वेयर द फेदर्स फेदर्स आर द प्लूरल दैट्स व्हाई वी हैव यूज वर्ब एज द टू बी देन कंटिन्यूअस टेंस एक्टिव वॉइस इज देयर टू बी प्लस बीइंग प्लस वी थ्री ओके बीइंग प्रिंड एंड देन एक्स्ट्रा वर्ड ऑन हीज वाइड बैक ओके ये हमने एक्स्ट्रा वर्ड ले लिया है एंड बाय हीज फादर इज द बाय प्लस एससीएस ओके अनदर सेंटेंस हम लेते हैं आई एम ओनली टेकिंग यू टू स्कूल आई एम ओनली टेकिंग यू टू स्कूल यहां पर सब्जेक्ट क्या है आई ओके यहां पर सब्जेक्ट क्या है आई देन एम ओके एम इज द टू बी फॉर्म ऑफ प्रेजेंट टेंस ओनली इज एन एडवर्ब टेकिंग इज अ वी फोर मींस टू बी प्लस वी फोर इज देयर इट इज एन एक्टिव वॉइस ऑफ कंटिन्यूअस टेंस सो यहां पर ऑब्जेक्ट क्या होगा टेकिंग इज अ वर्ब आफ्टर वहां पर देखिए यस सी यस है यू सो इट इज द ऑब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस देन टू स्कूल इज द एक्स्ट्रा वर्ड सो लेट अस चेंज इट यू विल कम अहेड नाउ so you is the singular and plural now so we use generally the plural form of the verb so present tense to be is are am is are and you are adverb hamesha dhyan mein rakhiye agar verb aur helping verb ke beech mein to be aur be for ya to do plus main verb ke beech mein agar koi helping verb aata hai to us helping verb ko aapko helping verb ke sath mein hi rakhna hai you needn't to bring in between बी प्लस वी थ्री और समथिंग जो भी आप यूज कर रहे हो उसको आपको हेल्पिंग वर्ब के साथ में टू बी या टू डू के बाद में ही उसको यूज करना है सो यू आर ओनली बीइंग टेकन कंटिन्यूअस टेंस एक्टिव वॉइस है तो बीइंग प्लस वी थ्री हमने इनके बीच में कुछ भी नहीं लिखना है आपको बीइंग टेकन देन एक्स्ट्रा वर्ड टू स्कूल एंड बाय प्लस एससीएस बाय मी और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं द हर्मिट वॉज डिगिंग द ग्राउंड इन फ्रंट ऑफ हिज हट अब यहां पर सब्जेक्ट क्या है करेक्ट आपने सही सोचा द सब्जेक्ट इज द हर्मिट देन वॉज डिगिंग इट इज टू बी प्लस वी फोर दैट इज क्लियर इट इज एन एक्टिव वॉइस ऑफ कंटिन्यूअस टेंस देन आपको पैसिव वॉइस करना है देन फाइंड आउट द ऑब्जेक्ट हमेशा ध्यान में रखिए अगर आप एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले ऑब्जेक्ट फाइंड आउट करना है एंड दैट इज ऑलवेज आफ्टर द वर्ब फॉर्म ओके द ग्राउंड इट इज अ कंप्लीट नाउन ये पूरा नाउन है सो इट इज ऑब्जेक्ट एंड देन इन फ्रंट ऑफ हिज हट इज द एक्स्ट्रा वर्ड प्रीपोजिशन से स्टार्ट होता है सो देखते हैं अभी इसको करके द ग्राउंड देन अगेन पास्ट टेंस टू बी वॉज वर ग्राउंड इज सिंगुलर वॉज देन बीइंग डिगिंग का थर्ड फॉर्म डग है देन द ग्राउंड वॉज बीइंग डग देन एक्स्ट्रा वर्ड इन फ्रंट ऑफ हिज हट and by plus scs by the hermit next sentence lete hain we were designing the first macintosh computer which voice is here so let us find out subject is we uske baad were is the to be form of past tense to be then designing is the v4 so to be plus v4 is here that means it is the continuous tense active voice and we have How to convert it into passive voice? अब passive voice में हमको convert करना है, so find out the object first. Here the object is the first Macintosh computer, complete noun. हमको noun चाहिए. While changing active voice to passive voice, we need the noun. अगर sentence में noun नहीं है, you cannot make change into passive voice. आप उसको passive voice में convert नहीं कर सकते. So the first Macintosh computer, okay, is the object. Then to be according to the tense and object was is used there because the noun is the subject object is the singular noun so to be was then being v3 being designed and by plus scs by us so the passive voice will be the first Macintosh computer was being designed by us sabko samajh mein aa gaya achhi tarah se aur ek sentence le le kya चलो ले लेते हैं सो आई एम टेकिंग अ बिग चांस आई एम टेकिंग अ बिग चांस देखो सब्जेक्ट आई एम टेकिंग टू बी प्लस वी फोर एंड अ बिग चांस इज अ नाउन
ऑब्जेक्ट. ओके, सो एक्टिव वॉइस का पैसिव वॉइस करते हैं. अबीक्चंस प्रेजेंट इज टू बी एम इज आर. अबीक्चंस इज अ सिंगुलर और इसलिए इज अबीक्चंस इज. देन कंटिन्यूअस टेंस एक्टिव वॉइस है. पैसिव वॉइस करना है तो बीइंग प्लस वी थ्री यूज करना पड़ता है. सो बीइंग टेकन एंड एक्स्ट्रा वर्ड है नहीं यहां पर. सो बाय प्लस एससीएस बाय मी. सो इन दिस वे आई होप यू हैव अंडरस्टूड हाउ टू चेंज द कंटिन्यूअस टेंस एक्टिव वॉइस इनटू पैसिव वॉइस. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड हाउ टू कन्वर्ट द पैसिव वॉइस ऑफ द एक्टिव कंटिन्यूअस टेंस ओके इनटू एक्टिव वॉइस. चलो एक सेंटेंस लेते हैं कुछ थोड़े बहुत. जस्ट टेक फर्स्ट सेंटेंस. वी आर बीइंग एक्सप्लॉइटेड अंडर द नेम ऑफ प्रोटेक्शन. ओके, वी आर बीइंग एक्सप्लॉइटेड अंडर द नेम ऑफ प्रोटेक्शन. अब इसको एनालिसिस करते हैं इस सेंटेंस का. वी इज द सब्जेक्ट. ओके, नाउ इट इज फॉर अ सब्जेक्ट फॉर अस. देन आर इज द टू बी ऑफ कंटिन्यूअस टेंस. कंटिन्यूअस टेंस प्रेजेंट का टू बी है. देन उसके बाद में वी फोर चाहिए. देन इट विल बी द कंटिन्यूअस टेंस एक्टिव वॉइस. बट इफ वी विल ऑब्जर्व दिस सेंटेंस वी विल फाइंड हियर कि टू बी के बाद वी फोर न होते हुए बीइंग प्लस वी थ्री इज हियर. ओके, सो टू बी प्लस बीइंग प्लस वी थ्री दैट मीन्स इट इज द पैसिव वॉइस ऑफ कंटिन्यूअस टेंस. ओके, सो अब ये पैसिव वॉइस ऑफ कंटिन्यूअस टेंस है. दैट मीन्स अब आपको एक्टिव वॉइस करना पड़ेगा. Now remember, if we have the passive voice sentence and we have to convert it into active voice, find out the subject. क्योंकि passive active voice से passive voice करते समय हम object को ढूंढते थे. Okay? Now passive voice to active voice करते समय हमको अब subject ढूंढना है. And we remember in general rules हमने सीखा हुआ है the subject of the active voice is always written in the form of by plus SCS in passive voice. ढूंढिए है क्या यहां पर by plus SCS? No. So, अब यहां पर by plus SCS नहीं है. That means according to the general rules, हमको ये find out करना है कि by plus SCS is not there, then we have to take the imaginary subject. अब imaginary subject depends on the action done here. So here we are being exploited. बहुत सारे लोगों को exploited किया जा रहा है. So one person cannot do it. Okay? एक पर्सन तो नहीं किया जा सकता है, नहीं कर सकता. सो हमको बाय प्लस एससीएस लेना पड़ेगा बाय देम. ओके, और इफ वी कंसीडर रिगार्डिंग टू द लेसन वी मींस विमेन आर देयर, सो हम मेन भी ले सकते हैं. सो लेट अस टेक इमेजिनरी सब्जेक्ट नाउ दे. ओके, दे हमने इमेजिनरी सब्जेक्ट ले लिया है मेन. देन अकॉर्डिंग टू द टू टेंस एंड सब्जेक्ट टू बी फॉर्म Amis are present tense, to be are amis are. So we have used are because they is the plural or main is also plural. Then to be plus V4, we are making active voice of the passive voice in continuous tense. So exploited ka humko exploiting karna padega. Okay, so they are exploiting. Then agar hum general rules ko achche se padhaye to aapko samajh mein aaya hoga ki subject of the passive voice, subject of the passive voice is the main object of active voice and it is always written after the verb form. So they, we ka us ho jayega. They are exploiting us. Aur phir bache hue extra words under the name of protection. So understood everyone? Chalo ek aur next sentence le lete hain. An education is being imparted to our children. An education is being imparted to our children. See, an education is the subject. Then is the to be. उसके बाद being plus V4 चाहिए, V4 चाहिए, to be plus V4 चाहिए. But यहाँ पर be is means to be plus being plus V4 है. So to be plus being plus V3 है, sorry. Okay? यहाँ पर V3 है, to be plus being plus V3 है. That means it is the passive voice of continuous tense. So we have to convert it into active voice. अब active voice में convert करना है. So by plus SCS हमको ढूंढना है because we are converting from the passive voice continuous tense to active voice of continuous tense. So यहाँ पर नहीं है, so imaginary subject once again हमको लेना है. So imaginary subject अगर हम lesson regarding अगर इस sentence को लेते हैं, so यहाँ पर भी आ सकता है by us. हम imaginary subject ले सकते हैं. So
हम यहां पर ये लेंगे वी. देन टू बी प्लस वी फोर एक्ट, वी आर कन्वर्टिंग पैसिव वॉइस इनटू एक्टिव वॉइस ऑफ कंटिन्यूअस टेंस, देन इट इज टू बी प्लस वी फोर. ओके, सो वी आर इम्पार्टिंग टू बी प्रेजेंट टेंस, टू बी एम इज आर, वी इज प्लूरल, सो आर, देन वी फोर इम्पार्टेड का इम्पार्टिंग हो जाएगा. देन अगेन सब्जेक्ट ऑफ द पैसिव वॉइस इज द ऑब्जेक्ट ऑफ एक्टिव वॉइस, सो एन एजुकेशन, देन एक्स्ट्रा वर्ड टू आर चिल्ड्रेन. नेक्स्ट सेंटेंस लेते हैं, आर इनएक्शंस आर बीइंग क्वेश्चन बाय चिल्ड्रेन. ओके, सो यहां पर मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स बाइबल्स एससीएसएस कंसीडर कर लेते हैं, बट वी शुड नॉट गेट मिसअंडरस्टूड. यहां पर मिसअंडरस्टूड नहीं होना है, हमको वर्क और हेल्पिंग वर्क के कॉम्बिनेशन को नोटिस करना है. सो आर इंस्ट्रक्ट इनएक्शंस इज द सब्जेक्ट, देन आर इज द टू बी, और टू बी के बाद वी फोर नहीं है, डायरेक्टली बीइंग प्लस वी थ्री है. सो इट इज कंटिन्यूअस टेंस पैसिव वॉइस. Now we have to convert it into active voice. By plus SES is already given here. So children will come ahead. So subject is the children. Then continuous tense active voice कर रहे हैं. तो आपको to be plus V4 use करना है. And children is the plural noun. Okay, children is the plural noun. So are then questioning to be plus V4. Children are questioning. Passive voice subject is the main object of active voice, so are inactions. So children are questioning, are inactions is the active voice of this sentence. Now one more sentence हम ले लेते हैं, एक और sentence है. The same values in life were being shared. The same values in life were being shared. अब इसको 2b plus v4 नहीं है यहाँ पर, 2b plus being plus v3 ही है. Means again continuous tense passive voice है. यहाँ पर हमको by plus SES नहीं है, so imaginary subject they हम लेंगे. Okay, by them से they ले लिया. Then plural noun it is, that's why were, past tense का to be, was were, यहाँ पर were लगेगा. Then V4 shared का sharing हो जाएगा, they were sharing. Then extra word means the subject of the passive voice is the main object of active voice, the same values in life. So, आपको समझ गया होगा हाउ टू इंटरचेंज द वॉइस इन कंटिन्यूअस टेंस. अगर आपको समझ में आ गया है तो प्लीज लाइक जरूर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए. अगर आप इफ यू आर न्यू व्यूअर, अगर आप न्यू व्यूअर हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, सो दैट यू कैन रिसीव न्यू अपडेटेड वीडियोज ऑन माई चैनल. थैंक यू, हैव अ नाइस डे.